सर्दियों का मौसम आते ही बच्चों में सर्दी और खांसी की प्रॉब्लम दिखने लगती है। तो इस समस्या से बचने के लिए हम आपके लेकर आए हैं एक आसान सा घरेलू नुस्खा, जिसके लिए हमें चाहिए एक पैन में 2 चम्मच तेल, 5 से 6 लहसुन के टुकड़े, 1 चम्मच मेथी दाना और 1 चम्मच अजवाइन। अब इन चीजों को हमें तब तक गर्म करना है जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो जाए। अब देख रहे हैं कि इसका कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है, तो अब हमें इसे एक छन्नी में छान लेना है। इस तेल से हमें बच्चों के पैर के तलवे, हथेली और पीठ को अच्छी तरह से मालिश करनी है। इससे बच्चों का शरीर गर्म रहेगा और वे सर्दी और खांसी से दूर रहेंगे।